एक्सपिरेटरी यस यस, ये इंटरचेंज वैसे हो नहीं सकेगा। ಇದು ಇನ್ಸ್ಪಿರೇಟರಾ? ಇನ್ಸ್ಪಿರೇಟರಿ एक्सपिरेटरी। देखो यहाँ पर ये है ना, निकाल के ये मास्क को लगाना है। यहाँ पर डायरेक्ट मास्क को लगाना है। अगर आपको ऑक्सीजन कनेक्ट करना है तो हाँ, तो इसके बीच में जो कनेक्टर रहता है ना, वो कनेक्टर लगा के उसको ऑक्सीजन वहाँ कनेक्ट कर देना है। तो उसका कुछ नॉब है यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए? वो तो आपको नॉन इन्वेसिव याद आते हाल को वो पूरा मीन्स बाईपास में लगाते हैं ना, वो 2 नोस्ट्रिल वाला हाँ एक्सटर्नल ऑक्सीजन कनेक्ट करते हैं ना, वैसा वाला मास्क है। तो अगर इसमें नहीं होता तो कुछ नोजल वगैरह है क्या नोजल करने के लिए? नोजल वगैरह सीपाप का वो मास्क आपको डालते देखो हैं या- एसेसरीज जो वाले होते हैं ना, उनके साथ एक बार बात करनी पड़ेगी। एसेसरीज जो देखते इसके हैं साथ नहीं आता है। ना, इसके साथ नहीं आता। इसके साथ ये पाइप ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನೋಡಿ ಆಮೇಲೆ हो जाएगा हो जाएगा ओके हाँ ओके फाइन। तो यहाँ से एक्सटर्नल ऑक्सीजन ओके फाइन। अभी ये रखो। ಅಲ್ಲ ओके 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 अभी ये यहाँ से स्टार्ट करना है। हाँ वो बराबर नहीं आएगा इसलिए। ಅದಂಗೆ ಅದು ಇದಾಗ್ತಿಲ್ಲ। इसमें ये बटन जो है एंटर एंटर करने के लिए, ओके करने के लिए, ये बैक के लिए है। और ये अप डाउन की है जो वो +1 माइनस अगर कर कोई चीज़ को अगर करना है तो उसके लिए है। ये अलार्म साइलेंट के लिए बटन है। ये अभी अलार्म जो आ रहे थे वो रीसेट करने के लिए ये बटन है। मेनू में जाने के लिए ये ऊपर वाला जो बटन है उसको आपको प्रेस करना है। उसके बाद मेन जो है, अगर आपको ये वेवफॉर्म व्यू करना है तो ये यहाँ से आप वेवफॉर्म व्यू कर सकते हो। ठीक है। और इसको एग्ज़िट करना है तो एग्ज़िट करके अगर मॉडिफाई में जाके अगर आपको मोड चेंज करना है तो यहाँ पर ये मोड वाला ऑप्शन है। एंटर करना है। हाँ, मोड में जाके ये मॉडिफाई वाला बटन दबा के आपको +1 माइनस करना है। जो CPAP है, ये S मोड है, ST मोड है, T मोड है, ये PC मोड है, ये PC विथ SIMV मोड है। तो ये मोड चेंज करने के लिए ये वाला बटन आपको प्रेस कर ये एंटर एंटर करने का। अभी जितने भी सेटिंग आएंगे कि आपको जितने भी टाइडल वॉल्यूम अगर चेंज करना है तो ये टाइडल वॉल्यूम यहाँ से मॉडिफाई करके आपको जितना भी टाइडल वॉल्यूम रखना है यहाँ से आप रख सकते हो। ओके। ये 500 टाइडल वॉल्यूम हमने रखा। ब्रीथ पर मिनट अब हमको रखनी है 16। और ये इंस्पिरेटरी टाइम, ये जो सेटिंग है ये नीचे सारे सब कुछ है। ये आप मॉडिफाई करके ये फिनिश करोगे तो आपको वो अलार्म एक्टिव करने का ऑप्शन देंगे। तो इसको डायरेक्ट एक्टिव करना है, मोड जो होगा वो चेंज हो जाएगा। तो पीप कहाँ पे चेंज करते हैं? पीप वो सब नीचे ही रहता है, सारा सेटिंग नीचे, जितने हैं ना वो जितने मोड के सेटिंग जितने भी आएंगे ना, जब मोड में कौन सा मोड है उसका हाँ, सेटिंग्स हाँ वगैरह नीचे आ जाएगा। देखो अभी ये मैं गया, ये एग्जिट किया बराबर है, ये अभी मॉडिफाई किया, मॉडिफाई में जाके अभी मोड में गया। अभी मोड में मैं मॉडिफाई करूँगा ना तो ये देखो आप नीचे चेंज हो रहा है सब। ओके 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 ऑटोमेटिकली वो चीज़ नीचे वाला ऑटोमेटिकली चेंज हो रहा है। ओके ठीक ओके, ठीक है ठीक। तो अभी यहाँ से कैंसल, ये फिनिश। और ये सारे जो जितने भी सेटिंग आएंगे ना इसमें ही आएंगे। प्राइमरी सेटिंग जो है उसमें जाके आप ये सारे सेटिंग आप चेंज, ये बीप बीप सारा सब कुछ ये सारा चेंज
अभी SD कार्ड का ऑप्शन है एक दूसरा, हाँ। ये सेकेंडरी अलार्म और वो सारे सेटिंग रहेंगे, ओके कितने कितने अलार्म ओके, के, ओके, हाँ। और ये ऑप्शन में ये भी है, मेनू एक्सिस कितना है, ये सारा सब कुछ pressure limit नॉर्मल जो सेटिंग है ना मशीन के, ये यहाँ पर है। हाँ। ये अलार्म लॉग है, जितने अभी अलार्म दिखाएंगे ना हाँ। तो ये यहाँ से दिखाएंगे। ये इवेंट लॉग है, इंफॉर्मेशन है, बस मेन जो है आपको वो ये देखना है, यहाँ जाके प्राइमरी सेटिंग एंड अलार्म, ओके वो प्राइमरी सेटिंग एंड अलार्म जब में जाओगे तो आपको ये सारा सब कुछ चीज़ आ जाएगा, और वो फर्स्ट में ही आएगा। हाँ ये आप स्टार्ट करोगे ना मॉडिफाई, तो ये तुरंत आ जाएगा। इसके बाद बैक करें और हाँ, ओके फाइन। और कुछ नहीं है, मीन्स वह एक बार आप ये बटन यूज़ करोगे ना मॉडिफाई में जाके, तो आपको सब मालूम पड़ जाएगा। ये अभी दूसरे जो है वो फिनिश का है, और ये सारा देखो ना, ये स्विच टू सेकेंडरी सेटिंग, ये प्राइमरी सेटिंग प्राइमरी में, सेटिंग में अगर सेट किया तो अगर हम लोगों को सेकेंडरी सेटिंग में जाने का हाँ। ऑलरेडी प्रीवियसली चेंज करे हुए हैं, हाँ, हाँ। तो यहाँ पे प्रेस करने का है ना। यस यस, हाँ ओके ठीक है। और कुछ नहीं है इसमें। तो ड्यूअल टोन में आता है। हाँ, ड्यूल टर्न में आता है। ठीक है ओके फाइन। देखते हैं इस पेशेंट पे।